हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कोमल पूजास लाइफस्टाइल। आज मैं बनाने जा रही हूँ साबूदाने की खिचड़ी जो उपवास में खाई जाती है। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो के नीचे जो लाइक बटन होता है उसे क्लिक कीजिए। चलिए मिलकर बनाते हैं साबूदाने की खिचड़ी। सिंपल साबूदाना खिचड़ी। हाय फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ साबूदाने की खिचड़ी जो उपवास में खाई जाती है। और उसके लिए चाहिए 2 टीस्पून धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, 2 टीस्पून जीरा, 2 मिर्ची, हरी मिर्ची। फिर ये है, मैंने 1 कटोरी सिंगाना लिया है। उसे पहले थोड़ा सा मैंने हल्के आंच पे गैस पे सेक लिया। हाँ, और उसके बाद में उसका मैंने बूरा बनाया है, पाउडर बनाया है, पर वो एकदम ऐसा पाउडरिश नहीं है, थोड़ा आखा आखा रखा है। देखिए, 1 टीस्पून लेमन जूस, 2 से 3 टीस्पून घी, ये है खिसा हुआ अदरक, आधा इंच ले लीजिए, कड़ी पत्ता। और ये साबूदाना मैंने पहले अच्छी तरह से इसे धो के लिया है। हाँ, और फिर मैंने इसमें आधा ग्लास पानी डालकर उसे मैंने फूलने के लिए रख दिया था, करीबन 2 से 3 घंटा। देखिए कितने अच्छी तरह से ये फूल गए। और ये है 250 ग्राम साबूदाना। चलिए बनाते हैं। और फ्रेंड्स, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे इंग्रेडिएंट्स मेंशन कर दूंगी, आप पढ़ लीजिए। अभी कढ़ाई में मैंने घी डाल दिया है, वो गर्म हो चुका है। अब उसमें मैं डालूंगी जीरा, दो टीस्पून जीरा डाल दिया मैंने। अभी जीरा गर्म हो चुका है, उसमें मैं डाल दूंगी 2 हरी मिर्च, पिसा हुआ अदरक और कड़ी पत्ता। इसे थोड़ा घी में पका लूँगी। अभी देखिए घी में ये सारा कुछ थोड़ा सा पक गया है। 1 मिनट के लिए मैंने इसमें पका लिया। अब मैं इसमें डालूंगी साबूदाना, धनिया पाउडर, सिंगाने का बूरा और नमक स्वाद अनुसार। अब सब अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अभी हिलाने के बाद में मैं इसमें डालूंगी नींबू का रस और उससे भी अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी। और फ्रेंड्स, इसे ना थोड़ा हिलाते रहिए। अभी ये सब कुछ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसे 2 मिनट एग्जैक्ट ढककर उसे पकने देंगे। 2 मिनट के लिए अभी उसे ढककर साबूदाने को थोड़ा पकने दीजिए, एग्जैक्ट 2 मिनट। 2 मिनट के बाद में लिड हटा दिया है और देखिए साबूदाना बहुत अच्छी तरह से पक गया है। और अब मैं गैस बंद कर दूंगी। और ध्यान रखिए, ये पूरा खिचड़ी बनाते वक्त गैस स्लो आंच पे होना चाहिए, नहीं तो साबूदाना कढ़ाई में चिपक जाएगा। और अभी आपका ये साबूदाने की खिचड़ी खाने के लिए तैयार है। फ्रेंड्स, अभी ये साबूदाने की खिचड़ी खाने के लिए तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो के नीचे जो लाइक बटन होता है उसे हिट कीजिए। बाय।